केमती अच्छा समस्ते आशा कर समस्ते बहुत ही बढ़िया थे। तो वेलकम टू साईश्री ब्लॉग 1 2 3 आउ गोटे नुआ वीडियो को आज भी सेमती गोटे हेल्दी टिप्स आपण मैंने भावुवे डेली ब्लॉगिंग रे कौन ये सब होची। तो यहाँ ही हूँ मोर रियलिटी मु सब बड़े किसी ना कि माने जो कहना एक्सपेरिमेंट कर चली था घर जिनस भितर से मुँह पाई हो से बॉडी पाई हो बा निज देहर केयर नवाई हो ठंडा जर काश ये सब हो ये सब मोर सब बड़े चली थाए मत भल लगे एक्चुअली से सब जिन करने भल लगे। आउ डेली लाइफ कौन आपण मानक देखी सब जिनस तो आप जानते आ सब बड़े देखुंत मत आउ छोट छुआ मान सॉरी छोट नुहे छुआ मानक देखा पॉसिबल होनी कहीं से स्कूल ट्यूशन एमती रही जाते पढ़ापढ़ी रही जाती तो पढ़ापढ़ी भितर मोबाइल सामना को आने बिल्कुल भी चाहेनी। तो चलतु आज भी सेमती किसी गोटे भल जिनस आपण मान सागर सेयार करी बहुत ही सुंदर जिनसटे आपण मान लाइफ रे से जिनस निहाती काम दब कारण ये विंटर सीजन आसीगला शीत दिन ठंडा टिके भी लगिला आउ ए देखिए प्राय समस्त घरे ठंडा छोट छुआ मैंने स्कूल जाऊँ सकाल उठिकी तो से भी ठंडा रोचे आउ बेसी दिन ठंडा रहीबाटे भी उचित नुहे आम बेसी दिन मेडिसिन भी यूज करने कथा नुहे छोट छुआ क्षेत्र में कहूँ कारण तांकर बहुत लंबा लाइफ पड़ी तो एबे जदि आम बॉडी को एते मेडिकेटेड करदेवा ना ताले इन फ्यूचर से माने मेडिसिन बिना बंची ही पारिबे मेडिसिन ताको निहाती दरकार हबो। तो कहीं आम मेडिसिन टाको टिके कम यूज करके आम घरोई जिनस टिके परिश्रम कले जदि छुआ माने हमर सुस्थ रही पारछन्ती आमे सुस्थ रही पारछन्ती बापा माँ एम समस्ते सुस्थ रही पारछन्ती तो कहीं करिबानी टिके परिश्रम करबा। तो ये भी बेसी समय माने जिनसटे नुहे बहुत ही कम समय आ सबू जिनस आपण घरे अवेलेबल मुझे भी जिनस आपण मानक देखाए कहे सबू जिनस आपण घरे ही अवेलेबल अच्छी केते जन जानी था केते जन जानी पारि न थांती एटा होची मैटर करे आउ नहले किछि नै नले सबू घरे आपण किछि परिश्रम भी करबा को पड़िबनी। तो चलतु बेसी आ कथा ना है कि वीडियो स्टार्ट करबा जीवा मोर प्रिय जगह मोर किचन मो हांडीशाल चलतु सेठी ही सब जिनस अच्छी आम माने हेयर केयर जिनस अच्छी फेस पई अच्छी आम बॉडी पई अच्छी आम आम निजे सुस्थ रहा भी सेठी ही अच्छी। तो चलतु सेठी जीवा सेठी ही कथा हबा आपण मानकु देखेबी कोन आज आपण मानकु आज कौन अच्छी मो वीडियो रे आपण सेठी गले ही जानी परिबे। तो चलतु जीवा किचन को। तो ये देखो तांकर भी खेल चलची केबे भी से माने वीडियो को आसी पारंती कौन कौन व्यस्त रे थांती। तो चलतु एबे मु जीबी किचन को। तो ये पहुंची गली मोर सब स्पेशल जगार। तो चलते स्टार्ट करवा। तो मुझे सब रेडी कर सारे तापर आपण मानक देखेबी कौन कौन मुझे आज करूँ आपण मान सागर। तो देखो मु हेयर रे भी मोर से जो ऑयल टा आपण मानक देखैथिली मोर प्रीवियस वीडियो आज जो माने न्यू अछंती मो वीडियो रे प्लीज मोर प्रीवियस वीडियो देखंतु तो जानी पारिबे हेयर ऑयल टा बहुत ही बेनिफिट से हेयर ऑयल। तो मु आज लगे दीची कहीं काली संडे अच्छी काली धोइबा पाई तो बढ़िया से मसाज कर दीची मुंडरे तेल लगेबार भी बहुत किसी ट्रिक अच्छी खाली लगेदेले भी हबनी। तो जदि आपण माने जानिया चाहूछनी केमती मसाज करिवे हेड रे ताले मते कमेंट्स करके कहिबे मु ट्राई करबी से वीडियो बनैबा पई। तो चलंतु मु सब जिंस रेडी करि सारी कि आपण मानकु वीडियो देखौछि। तो आज वीडियो रे जेमती आपण मानकु स्टार्टिंग रो कहिछि जे आज वीडियो आपण मानक पई बहुत ही बेनिफिट रहइबो ए शीत दिन पई छोटो छुआ होंतु वयस्क लोक होंतु आ निज पई भी हो। तो आपण ए ऑयल टा मसाज ऑयल टा आपण निहाती यूज करंतु। तो मसाज ऑयल पाई देखंतु एठी मु नेइची ए काचो बाउल रे नेइची सोरिष तेल आ सोरिष तेलर बेनिफिट्स आपण समस्ते जानि छथि तो मु किछ कहिबा को दरकार भी पड़िबनी। आ एठी नेइची मु किछि रसुण देखंतु एठी छेची देइची मु रसुण उडा को टिके क्रश कर देइची। तो चोपा सहित नेबे चोपा बिल्कुल छड़ेबेनी कारण चोपा रे भी बेनिफिट्स बहुत अच्छी। आ एठी मु देखंतु नेइची टिके जुआणी। तो ए जो स्पून अछि ना रुहंतु ये जो स्पून अच्छी ए स्पून रे गोटे स्पून जुआणी और गोटे स्पून मेथी। तो चलतु केमती कौन ऑयल टा बनाऊँगी आपण माने सब डिटेल्स देखंतु निहाती जानी परिबे। समस्ते सोरिष तेल और रसुण यूज करुथुवे मु जानिची एटा बहुत दिन माने बहुत पुराना लोक एगुड़ा सब यूज करती किंतु ता संगे टिके जुआणी और मेथी पकई देबे तार बेनिफिट्स ता बहुत ही बहुत भल। आ छुआ माननकु राति रे निद भी बहुत बढ़िया हुए ए ऑयल टा टिके मालिश करके तांकु सुआई देबे। तो आगु आगु देखंतु कंटिन्यू रुहंतु वीडियो रे आपण माने जानि परिबे केमती कोन मो यूज भी करछु आपण माननकु देखैबी सियोर। तो चलंतु एबे फास्ट हमें तेल टाकू रेडी करदबा। तो एठी देखंतु गोटे सस्पेन मु नै जाइछि तो एथिरा हमें बनैबा हमर मसाज ऑयल। तो देखंतु एटा को गैस ऑन कर सला परे मु एबे तेल टाकू पूरा पकई दिछि ता देरे तेल टा टिके हल्का गरम हे गला परे
आमे ये जो जिनस सब अच्छी जुआणी मेथी आउ रसुण ये सब के पकईदे आ गैस रो फ्लेम को पूरा लो रखिबे। तो देखो ये तेलटा पूरा गरम हो गलानी और टिके फुटुची तो एमती टिके गोल्डन ब्राउन हम ये देखो रसुणटा टिके गोल्डन ब्राउन है पर्यंत ताको आमे भलसे फुटेबा। तो देखो ये रसुण गुड़ाक टिके गोल्डन ब्राउन कलर हो गलानी आपको देखा जाउथबो। तो यही टाइम रे ही आमे गैस रो फ्लेम टाको पूरा ऑफ कर दबा। तो देखो गैस रो फ्लेम ऑफ हो जाइए कहीं बेसी जली गले तार किसी पावर रही। तो एमती ही छाड़ीदे अभी किसी समय छाड़े मैंने देखो किसी समय छाड़े मैंने कौन ताको आम एमती घोड़े रखीदे कहीं तार बास्ना टे भितर रहिले तार पावरटा भल रहिबो। तो ताको एमती घोड़े रखीदे किसी समय तापर पूरा ठंडा हो गला ताको आउ गोटे जगह को जो सबतक छाणिकी स्टोर करदबा। तो ये टिके ठंडा हो सार पुणी आपण मानकु देखौछि। तो ये देखंतु एटा पूरा ठंडा हो गलानी। ताको एबे मो ई काच गिना जोथरे की तेल रखीथिली सेथरे एबे छाणी के आपण मानकु देखै दोछि। तो आ टिके परे ताको आ गोटे काच कंटेनर रे ही रखिबे। काच कंटेनर रे ही भलो तेल उडा रखिबा। तो देखंतु तेलटा को मबे बढ़िया से छाणी देछि आ एथरे किछि भी नाही। तो सेटा पक्के के रखले कोन ना लगेला बेले देह लागले बहुत इरिटेट लागे। तो एमती छाणी की रखी देबे आ एटा को सबले काच कंटेनर रे ही रखिबे प्लास्टिक रे रखिबेनी कारण जानि चंदी आपण मन समस्ते प्लास्टिक रे रखिबाटा एते भलो नहे। काचरा सबटु बेस्ट। तो काच रे रखिबे आ जेते बेले भी लगेबे ताको हल्का उषुम करिवे। तो उषुम केमती करिवे गैस रे डायरेक्ट पसेबेनी टिके गोटे जगह रे पानी गरम कर देबे। तो पानीटा फुटी टिके गरम हे गला परे ना ए तेल को जो गिना रे नेकी लगेबे सेई गिनाटा सेई पानी भितर बुड़ेई देबे। तो बुड़े सारा पर सेटा को ही यूज करेंगे सब बड़े नख उषुम मान जोटा टिके हल्का उषुम थिबो सेई तेल को देह रे मालिश करिवे। तो केमती मालिश करिवे चलंतु मु टिके आपण मानन को देखाई दोछि। तो एठी देखंतु हम माजी बस जेचु फ्रेश देखा जाउनी जैसे मु तारा गोड़ रे बे मालिश करिवी। तो सेथि पई देखंतु तेलटा को ना एठी देखंतु तेल नै आछि। हाय हाय मो देखा जानी फेबी आइ कोछि। सेमती गोड़े पूरा भल भाव मालिश करदे किसी असुविधा हेनी बिल्कुल डरबेनी। आउ या द्वारा ना पिला मानन को बहुत बढ़िया निद भी हुए। तो छुआ मानन को निद होबा भी बहुत जरूरी। तो किंतु ए तेल को केबे भी मो वॉइस तो सुना जाथो फेस देखा जाउनी किंतु ए तेल को केबे भी मुंडा रे लगेबेनी बिल्कुल भी मुंडा रे लगेबेनी। तो एमती गोड़ रे बढ़िया भाव रे छुआ मानकर एमती गोड़ रे बढ़िया से मालिश कर देबे। आउ तापरे रात्रि से माने आराम से सोई जिवे। आ सकाळ देखिबे 30 to 40% गोटे दिन रे से मानकर ठंडा निहाती भलो ही जाइतिबो। तो मु तो प्राय एटा यूज करे तासा को जे आपण माने भी यूज करिवे। तो ता गोड़ रे मबे मालिश कर देली तापर भी आपण कोन करिवे ना ए जस्ट ए दीटा फिंगर रे एमदी कर देबे। एपटे मामा देखैलो ते कानर पछपटे मन रखते सब कानर पछपटे कान भितर तेल पकड़ को मुझे भी कहबी कारण मत भी डर लगे। तो कानर पछपटे एमती तेलटा को लगे बढ़िया भाव मालिश करदे। तो से मानको देखिबे ना बढ़िया से निद भी हो जिवो। तो एमती मालिश करदे आउ से मानको घोड़े की सोई देबे। किंतु केबे भी मुंडा रे यूज करबेनी ए तेलटा जो मेथी जुआणी और रसुण सोरिष तेल खाली यूज करि परिबे नॉर्मल तेल यूज करि परिबे। किंतु ए जो फुटेई की आपन को देखैली सोरिष तेल जुआणी मेथी और रसुण ए जो फुटा तेलटा केबे भी मुंडा रे यूज करिबेनी बिल्कुल भी करिबेनी। तो मुंडा रे आपन अलगा तेल यूज करबे नाले खाली जदी सोरिष तेल यूज करूछंती सीता दिन छुआंकर यूज करिबे। किंतु गोड़ रे निहाती लगेबे आपण माने भी लगेबे। आ घरे जो माने वयस्क लोक थिबे से मानको भी यूज करिया पे देबे और से मानको भी लगे देबे। आ एटा बहुत ही बेनिफिट से ऑयलटा मामा केटा बढ़िया वासना भी बढ़िया आछि बहुत सुंदर वासना कारण एथरे जुआणी पड़िछि मेथी पड़िछि और रसुण पड़िछि जास्ति बिजा पड़ि। तो निहाती आपण मानको भल लागिथो बोली म भाबुछि जदी ए जिंस रे आपण मानको बेनिफिट सेछि ताले मोर ए वीडियो को सारी वीडियो को लाइक करिवे शेयर करिवे फ्रेंड्स और रिलेटिव मानका संगे जार छोट छुआ अछन से माने भी यूज करि परिबे। तेल कोनोसी हार्मफुल जिंस ए जिंस नहे किंतु हल्का उषुम करके सब बेले लगाय पे चेष्टा करिवे पूरा गरम करिवेनी हल्का उषुम करके लगेबे।
तो जेहेतु एटा हमें गोटे थर फुटै सारी जे तेणु करे आउ ताकू डायरेक्ट गैस रे बसैबेनी जेमती मु कहली पानी गरम कर देबे गोटे गिना रे नै जिवे टिके तेल जेति कि आपन घर यूज करिवे से गिना को से पानी भितर बुड़ै देबे तो हेइ जिवो गरम आ यूज करिवे बहुत ही सुंदर तेल आ आपन को शीत दिन पई एटा बहुत बढ़िया काम दबो ठंडा बिल्कुल हबनी सेमती तो मु कहबिनी किंतु आपण मेडिसिन रो टिके तो बंची के रहि परियो बोली मु भाबुची तो चलतु आज वीडियो टी एठी रखबा फोन देखा बोरे नेक्स्ट वीडियो रे एमती किछि नुवा टिप्स आउ जहा मु जानि छी आपण मानक संगे निहाती शेयर करबी भीतर रखी किछि लाभ नै सेटा समस्त को शेयर करबा दरकार तो चलतु आज वीडियो केमती लागला मते कमेंट करिया को बिल्कुल भी भूलिबेनी।